ସମସ୍ତଙ୍କୁ ଦେଖାଯାଉଛି କି? ସାର୍ ଏବେ ଆଉ ଚେଞ୍ଜ କରିଛନ୍ତି କିଛି କି ସେଇ ସେମ୍ ସ୍କ୍ରିନ୍? ବର୍ତ୍ତମାନ ମୁଁ ନୂଆ ସ୍ଲାଇଡରେ ଲେଖୁଛି ପ୍ରପର୍ଟିଜ୍ ଅଫ୍ ଇଏମ୍ ୱେଭ୍ସ, ପ୍ରପର୍ଟିଜ୍ ଅଫ୍ ଏବେ ଆସିଲା ସାର୍, ୱେଭ୍ସ। ଏବେ ଅଲ୍ ଆସିଲା ସାର୍। ରାଇଟ୍, ତ ମ୍ୟାକ୍ସୱେଲ୍ ଏସବୁ ଇକ୍ୱେସନ୍ ଗୁଡ଼ାକ ୟୁଜ୍ କରିକି ସିଏ ଡେରାଇଭ୍ କଲେ ୱେଭ୍ର ଇକ୍ୱେସନ୍, ଇଏମ୍ ୱେଭ୍ର ଇକ୍ୱେସନ୍। ତ ସବୁଠୁ ପ୍ରଥମେ ହେଲା ଇକ୍ୱେସନ୍ ଅଫ୍ ଇଏମ୍ ୱେଭ୍, ଇକ୍ୱେସନ୍ ଅଫ୍ ଇଏମ୍ ୱେଭ୍। ତ ମ୍ୟାକ୍ସୱେଲ୍ ଏ ଟାଇପ୍ର ଇକ୍ୱେସନ୍ ଡେରାଇଭ୍ କଲେ, ଡେଲ୍ ସ୍କୋୟାର୍ ଇ ବାଇ ଡେଲ୍ ଟି ସ୍କୋୟାର୍ ଇକ୍ୱାଲ୍ ଟୁ ୱାନ୍ ବାଇ ମ୍ୟୁ ନଟ୍ ଏପ୍ସାଇଲନ୍ ନଟ୍ ଡେଲ୍ ସ୍କୋୟାର୍ ଇ ବାଇ ଡେଲ୍ ଏକ୍ସ ସ୍କୋୟାର୍। ଡେଲ୍ ସ୍କୋୟାର୍ ବାଇ ଡେଲ୍ ଡେଲ୍ ଏକ୍ସ ସ୍କୋୟାର୍ ଏ ଟାଇପ୍ର ହେଲା। ଆଉ ଗୋଟେ କ୍ୱେଶ୍ଚନ୍ ହେଲା ଡେଲ୍ ସ୍କୋୟାର୍ ବି ବାଇ ଡେଲ୍ ଟି ସ୍କୋୟାର୍ ଇକ୍ୱାଲ୍ ଟୁ ୱାନ୍ ବାଇ ମ୍ୟୁ ନଟ୍ ଏପ୍ସାଇଲନ୍ ନଟ୍ ଇଣ୍ଟୁ ଡେଲ୍ ସ୍କୋୟାର୍ ବି ବାଇ ଡେଲ୍ ଏକ୍ସ ସ୍କୋୟାର୍ ହେଲା। ଏଇଟାକୁ ମୋର ଏକ୍ୟୁରେଟଲି ତମେ ଯଦି ଲେଖିବ ତାହେଲେ ଏଇଟା ଇ ଜେଡ୍, ସରି ମୋର ଏକ୍ୟୁରେଟଲି ଯଦି ଲେଖିବ ତାହେଲେ ଏଇଟା ହବ ଇ ୱାଇ ଲେଖ ଆଉ ବି ଜେଡ୍ ଲେଖ। ତ ଯଦି ତମର ୱେବ୍ ଚାପ୍ଟର ମନେ ଅଛି, ୱେବ୍ ଚାପ୍ଟର ଯଦି ତମର ମନେ ଅଛି ତାହେଲେ କମ୍ପେୟାର କର, ଦେଖ ଏଇଟା ହଉଛି ୱେବ୍ର ଇକ୍ୱେସନ୍। ଇକ୍ୱେସନ୍ ଅଫ୍ ୱେବ୍ କୋଉ ଟାଇପ୍ର ଆସେ କାହାର ମନେ ଅଛି କି? ଇକ୍ୱେସନ୍ ଅଫ୍ ୱେବ୍ କାହାର ମନେ ଅଛି କି? ଏ ଟାଇପ୍ର ଆସେ, ଡେଲ୍ ସ୍କୋୟାର୍ ୱାଇ ବାଇ ଡେଲ୍ ଟି ସ୍କୋୟାର୍ ଇକ୍ୱାଲ୍ ଟୁ ଭି ସ୍କୋୟାର୍ ଇଣ୍ଟୁ ଡେଲ୍ ସ୍କୋୟାର୍ ୱାଇ ବାଇ ଡେଲ୍ ଏକ୍ସ ସ୍କୋୟାର୍। କାହାର ମନେ ଅଛି ୱେବ୍ର ଇକ୍ୱେସନ୍, ୱେବ୍ର ଡିଫରେନ୍ସିଆଲ୍ ଇକ୍ୱେସନ୍, ଡିଫରେନ୍ସିଆଲ୍ ଇକ୍ୱେସନ୍ ଅଫ୍ ୱେବ୍, ଡିଫରେନ୍ସିଆଲ୍ ଇକ୍ୱେସନ୍ ଅଫ୍ ୱେବ୍ ରାଇଟ୍। ଆର ତ ନର୍ମାଲ୍ ଇକ୍ୱେସନ୍ ଟା ତ ଏ ପ୍ରକାର, କ'ଣ ୱାଇ ଇକ୍ୱାଲ୍ ଟୁ ଏ ସାଇନ୍ ଓମେଗା ଟି ମାଇନସ୍ କେ ଏକ୍ସ ହେଲା। ଇଏ ହଉଛି ଆମର ନର୍ମାଲ ଇକ୍ୱେସନ୍, ଟ୍ରିଗୋନୋମେଟ୍ରିକ୍ ଫର୍ମ ର, ଆଲଜେବ୍ରିକ୍ ଫର୍ମ ର। କିନ୍ତୁ ଡିଫରେନ୍ସିଆଲ ଇକ୍ୱେସନ୍ ଟା ହଉଛି ଏଇଟା। ତ ମୁଁ ତ ତମମାନଙ୍କୁ ୱେବ୍ ପଢ଼େଇନି, ୱେବ୍ ଚାପ୍ଟର, କିନ୍ତୁ ଆଇ ହୋପ୍ ଯଦି ତମମାନଙ୍କର ୱେବ୍ ଚାପ୍ଟର କିଛି ଧାରଣା ଅଛି ତାହେଲେ ତମେ ଚିହ୍ନି ପାରିବ ଯେ ଏଇଟା ହଉଛି ୱେବ୍ ର ଇକ୍ୱେସନ୍। କେତେ ଜଣ ଚିହ୍ନି ପାରୁଛ ଯେ ବର୍ତ୍ତମାନ ଆମର ଏ ଯୋଉ ମ୍ୟାକ୍ସୱେଲ୍ ଇକ୍ୱେସନ୍ ଗୁଡାକ ଯୋଉ ଡେରାଇଭ୍ କଲେ ଏ ଇକ୍ୱେସନ୍ ଗୁଡାକ ଆ ସହିତ ସିମିଲାର କହିକିରି କେତେ ଜଣ ରିଲେଟ୍ କରିପାରୁଛ ହାତ ଉଠେଇଲ? ସାର୍ ଆମର ତ ବେଶୀ ମୁଁ ପଢିପାରିନଥିଲି କ୍ଲାସ୍ ଇଲେଭେନ୍ରେ, ଆମ କୋର୍ସ ପଢିପାରିନଥିଲି ହଁ ନାଇଁ, ଚାପ୍ଟରଟା ମୁଁ ପଢିପାରିନଥିଲି। ଚାପ୍ଟରଟା ମୁଁ କ୍ଲାସ୍ ଇଲେଭେନ୍ରେ ବେସିକାଲି ଚାପ୍ଟରଟା ହିଁ ପଢିପାରିନଥିଲି, ମାନେ କୋର୍ସରେ ଆମର ଚାପ୍ଟର ସରି ନଥିଲା, କୋର୍ସ ସରି ହଁ ନଥିଲା ଆମର ହଁ ଟୋଟାଲି। ବୁଝିଲି। ମୁଁ ବି ଯେତେବେଳେ 11th କ୍ଲାସ୍ ପଢୁଥିଲି ମତେ ଜଣା ପଡ଼ିଲାନି ସେ SSM ଆଉ ୱେବ୍ ଚାପ୍ଟର କ'ଣ ହଉଛି। ଆଉ ଯେହେତୁ ବୋର୍ଡରେ ସେମାନେ ବୋର୍ଡ କ୍ଲାସ୍ ଗୁଡାକରେ ସେମାନେ ବୁଝେଇବା ମୁଡ୍ରେ ନଥାନ୍ତି, ସେମାନେ ଥାନ୍ତି କିଛି ଘୋଷେଇ ଦିଅ ପିଲା ଘୋଷୁ ଆଉ ମନେ ରଖୁ। ଏ ଚାପ୍ଟରରେ ଘୋଷିବାର କିଛି ନଥିଲା ୟେସ୍ ତ ବିଲକୁଲ ଜଣାଇ ପଡ଼ୁନଥିଲା କ'ଣ ଚାଲିଛି। ବୋର୍ଡ କ୍ଲାସ୍ ଏ ପ୍ରକାର କରାଯାଏ ନା, ଟିଚର ବହିରୁ ଘୋଷାଏ ଆଉ ତମକୁ ମନେ ରଖିବାକୁ ପଡ଼େ, ତମେ ଏକ୍ଜାକ୍ଟଲି ସେଇ ଜିନିଷ ହିଁ ଲେଖିବ ବହିରେ ଯାହା ଲେଖା ହେଇଛି। ଟିକେ ଯଦି ଇଆଡ଼ୁ ସିଆଡ଼ୁ ଯଦି ନିଜ ଭାଷାରେ ଯଦି ଲେଖିଦେଲା ଆଉ ଯଦି ମାଷ୍ଟରକୁ ବୁଝା ନ ପଡ଼ିଲା ତାହେଲେ ମାଷ୍ଟର ତାକୁ କାଟିକି ଶୂନ ଦେଇଦେବ ରାଇଟ୍। ତାକୁ କୁହାଯାଏ ବୋର୍ଡ ଏକ୍ସାମ, ୟେସ୍ ଯେ ତମେ ଯାହା ଲେଖୁଛ ବହିରେ ସେଇଆ ହିଁ ଲେଖା ହେଇଥିବାର ଅଛି, କାରଣ ଟିଚରକୁ ବି ତାଠୁ ଅଧିକ ଜଣା ନଥାଏ। ତମେ ଯଦି ଆଉ କିଛି ଲେଖିଦେଲ, ଅନ୍ୟ ମେଥଡ, ଅଲ୍ଟରନେଟ୍ ମେଥଡ ବା ସେମ୍ ଜିନିଷଟାକୁ ତମେ ଯଦି ନିଜ ଭାଷାରେ ଲେଖିଦେଲ ଟିଚରକୁ ପସନ୍ଦ ଆସିଲାନି ତ ସେ କାଟିଦେବ। ଏନିୱେ ତେଣୁକରି ୱେବ୍ ଚାପ୍ଟର ବା SSM ଚାପ୍ଟର କିଏ ବୁଝେଇ ପାରିନଥିଲା କି ମୁଁ ବି ବୁଝିନଥିଲି, ଯାହା ବି ହଉ। ତ ଇଏ ହଉଛି ୱେବ୍ର ନିଜେ ଇକ୍ୱେସନ୍, ବୁଝିବାକୁ ପଡିବ। ୱେବ୍ର ଇକ୍ୱେସନ୍ ହଉଛି ଡେଲ୍ ସ୍କୋୟାର୍ ୱାଇ ବାଇ ଡେଲ୍ ଟି ସ୍କୋୟାର୍ ଇକ୍ୱାଲ୍ ଟୁ ଭି ସ୍କୋୟାର୍ ଇଣ୍ଟୁ ଡେଲ୍ ସ୍କୋୟାର୍ ୱାଇ ବାଇ ଡେଲ୍ ଏକ୍ସ ସ୍କୋୟାର୍ ହେଲା। ତ ବର୍ତ୍ତମାନ କ'ଣ ଦେଖୁଛ, ୱାଇ ବଦଳରେ ଇ ପଳେଇ ଆସିଛି ବା ୱାଇ ବଦଳରେ ବି ପଳେଇ ଆସିଛି, ଇଜେଣ୍ଟ ଇଟ୍? ତ ଏଇଟା ଏଇଟା ୱେବ୍ର ଇକ୍ୱେସନ୍ ହଉଥିଲା ୱାଇ ଇକ୍ୱାଲ୍ ଏ ସାଇନ୍ ୟେସ୍ ଓମେଗା ସାର୍, ମାଇନସ୍ କେ ଏକ୍ସ। ତ ଏଇଟା ଏଗୁଡାକୁ ତମେ ଯଦି ସଲ୍ଭ କରିବ ଯଦି ଟ୍ରିଗୋନୋମେଟ୍ରିକ୍ ଫର୍ମରେ ଲେଖିବ ତ କ'ଣ ଆସିବ ଇକ୍ୱେସନ୍ଟା?
आर इक्वेशन आसीबो e इक्वल टू e नॉट साइन ओमेगा टी माइनस के एक्स आर इक्वेशन ना कौन आसीबो बड़ा मोर गोटे सीबीएसई सहित सबुठा बड़ गोटे कंप्लेन रही सर सीबीएसई मैथमेटिक्स से जेसोटा पढ़ोनी किने फिजिक्स से तार एप्लीकेशन आछी मैथमेटिक्स से चैप्टर दा इंक्लूड करया था ना पार्शियल डिफरेंशियल इक्वेशन रियल नाही हमर मैथमेटिक्स यस मु बहुत समय रे एनसीईआरटी और सीबीएसई ऊपर रागे किंतु ता पर निज मन मन से सांत्वना दिए एहा कहि कि सांत्वना दिए जे जा हो जेहेतु सीबीएसई और एनसीईआरटी बॉय गुडा को एते खतरनाक हिची तेणु करी आम मानकर किछि जॉब अछि राइट तो आम माने सर्टिफिकेट वाले टीचर नहु ना आम माने नॉलेज वाले टीचर सर्टिफिकेट अनुसार वी आर नॉट टीचर्स बट बाय नॉलेज एक्सपीरियंस गाइडेंस से अनुसार आम टीचर स्कूल रे सब टीचर मान थन से सर्टिफिकेट पेन एंड पेपर अनुसार से माने टीचर नॉलेज एक्सपीरियंस प्रैक्टिकल गाइडेंस अनुसार से माने को जाना होता है एनीवे जहां भी हो चलो तो इलेक्ट्रिक फील्ड रो इक्वेशन मैग्नेटिक फील्ड रो इक्वेशन जाना पड़ला तो सब प्रथम तुम मन रख ये होची इक्वेशन ऑफ वेव अच्छा एडे v स्क्वायर बदल ले एडे कोन अछि ठीक देखिलो v स्क्वायर बदल ले कोन अछि ठीक देखिलो n 1 by v not epsilon not yes तो एडा होची स्पीड ऑफ वेव तो स्पीड ऑफ वेव होची स्पीड ऑफ लाइट पर स्पीड ऑफ em वेव होची केते आसीची स्पीड ऑफ em वेव आको हमें c को c केते आसीची कहिलो c स्क्वायर जगह रे केते अछि 1 by root root yes. root square ochi, 1 by mu not epsilon not ochi. To tale c ta kete asibo c asibo 1 by root over of mu not epsilon not tame mu not epsilon not ro value pakao pakai dekho si 3 into 3 lakh kilometer per second asibo si boliya na yes so ye praman kale yes, je light wave da ochi hochi gude em wave to waves on string re kon hue y change hue particle displacement change hue eta ochi gude string एडा होची गोटे स्ट्रिंग तमे स्ट्रिंग डा को जदी ए एन टा को जदी ऊपर तळ जदी करिवो तले एडा वेव डा प्रोड्यूस होबो राइट किछ समय पारे एडा ए प्रकार देखा जिवो आउ किछ समय पारे ए प्रकार देखा जिवो राइट आउ किछ समय पारे ए प्रकार देखा जिवो यस सर आउ किछ समय पारे ए प्रकार देखा जिवो राइट वेव डा जाउच बस जो हम वेव डा जाउच राइट तो एडी कोन डा चेंज होउची y डा चेंज होउची y पार्टिकल y कोऑर्डिनेट चेंज होउची एडा होउची x कोऑर्डिनेट राइट जे कोनोसी इक्वेशन ऑफ वेव रो अर्थ कोनो इक्वेशन ऑफ वेव रो अर्थ हैला इक्वेशन ऑफ वेव रो अर्थ हैला जे कोनोसी पोजीशन रो जे कोनोसी टाइम रे मु डिस्प्लेसमेंट बाहर करि परिबी बुझला यस एला इक्वेशन ऑफ वेव मते जदि पार्टिकल रो पोजीशन कथा कहि दिया गला टाइम कथा कहि दिया गला से पार्टिकल केते डिस्प्लेस हेछि मेन पोजीशन रे अछि ना ऊपर को जाय छि ना तळ को जाय छि केते ऊपर को जाय छि केते तळ को जाय छि सेटा मु बाहर करि पारिबी ताकू कह जे इक्वेशन ऑफ वेव एसएचएम रो इक्वेशन माने कोन पार्टिकल ला ऑसिलेट होउछि त मु से पार्टिकल अछि सेटा बा गोटे बॉडी अछि से गोटे बॉडी रो मु जे कोन से समय रे मु डिस्प्लेसमेंट काढ दे पारिबी राइट एसएचएम रो इक्वेशन माने एसएचएम रो इक्वेशन एटा पर देखा जाय x = a sin ओमेगा t ए टाइप रो किछ थाय राइट बा ए साइन ओमेगा टी प्लस फाइ ए टाइप रो किछ थाय तो से गोटे पार्टिकल ऑसिलेट होची तो मु से पार्टिकल रो जे कोनसी समय कहले तमे से पार्टिकल को जगह रहछ डिस्प्लेसमेंट कह देबार रहछ सेड होची एसएचएम वेव माने कोन वेव माने गोटे पार्टिकल अछि कि वेव माने बहुत गुडे पार्टिकल अछि पूरा मीडियम अछि किंतु मु जे कोनसी पार्टिकल रो जे कोनसी टाइम रे डिस्प्लेसमेंट पचारिले कह देबार अछि तो प्रथमे को मते बुझा पडला कि व्हाट इज इक्वेशन ऑफ वेव अच्छा यस सो से वेव रो इक्वेशन गुडा के टाइप होय ताईडा तुमको वर्तमान घोसला भले लागबो किंतु कोन करबो मने रखो तुम यदि ए जिंस गुडा को जानि थान तो ताले वर्तमान खाली एनालॉजस एनालॉगस अनुसार तुम जिंस गुडा कर दे थान तो वर्तमान घोसला भले लागबो ठीक अछि एनीवे तो देखो मैक्सवेल तांको इक्वेशन रो से कहले स्पीड ऑफ लाइट केथे बा कथा 1 बाय अंडर रूट म्यू नॉट एप्सिलॉन नॉट हेबा कथा आ तुम 1 बाय अंडर रूट म्यू नॉट एप्सिलॉन नॉट कैलकुलेट करो से आसीबो 3 * 10 टू द पावर 8 मीटर पर सेकंड आसीबो जदे बुझा पडला हात उठाओ सर
अच्छा सेकंड तो जेते बेले हमर गोटे स्ट्रिंग अछि स्ट्रिंग अछि तमे तार गोटे एंड को अप डाउन करछो तो वेव डा जाउछि वेव गले से बेसिकली पार्टिकल गुडा को रो प्रो पार्टिकल गुडा को अप डाउन होचंदी साउंड वेव माने कोन जेते बेले तमे कथा कहउछ हम सुनुछि हमे पाखा पाखी अछंदी ऑफलाइन क्लास ऑनलाइन क्लास नु क्लास रे बसिछ मु कहउछ तमे सुभा जाउछि तमकु तो बेसिकली एडे कोन होउछि साउंड टा मो पार्टी रु तमे कान पाखु को पहुचुछि माने रास्ता रे एयर पार्टिकल गुडा को ऑसिलेट होचंदी प्रेशर ऑसिलेट होउछि रोप रे जेते बेले वेव जाए रोप रो पार्टिकल गुडा को ऑसिलेट होंदो ऊपर तळ पानी रे जेते बेले वेव जाए पानी सरफेस रे वाटर मॉलिक्यूल गुडा को अप डाउन ऑसिलेट होंती बतन क्वेश्चन हला स्पेस रे जेते बेले गोटे वेव आसुची सन रु बाहरला लाइट अर्थ को आसी की पहुंचिला तो सन रु अर्थ जाय जो लाइट जो आसिला एते वैक्यूम दे की से जो आसिला तो से स्पेस रे जेते बेले लाइट वेव जाउतला को पार्टिकल दा ऑसिलेट होतला स्पेस रे तो पार्टिकल ना हंती रोप ऊपर वेव रे रोप रो पार्टिकल ऑसिलेट होउची साउंड वेव रे एयर मॉलिक्यूल ऑसिलेट होचंदी वाटर सरफेस रो वेव रे वाटर पार्टिकल ऑसिलेट होउची राइट तो जेतुले लाइट रे जेतुले आसुची सन रो अर्थ जाय कोन रे ऑसिलेट होउची तो आंसर होउची इलेक्ट्रिक फील्ड एंड मैग्नेटिक फील्ड यस माने जदी गुटे पॉइंट देकी लाइट जाउची तो से पॉइंट रे इलेक्ट्रिक फील्ड ता टाइम सहित चेंज हबो प्रथमे शून्य हबो तापर 1 तापर 2 तापर 3 तापर 4 तापर 5 तापर कमी कमी जीवो 4 3 2 1 तापर किछ समय पर जीरो हो जीवो तापर तळाड को 1 तळाड को 2 तळाड 3 तळाड 4 तळाड 5 ता किछ समय पर कोन से कमी कमी आसीबो तो तळाड 4 तळाड 3 तळाड 2 अब बने परपेंडिकुलर रहिने 0 बुझिलो आ मैग्नेटिक फील्ड से जगह ऑसिलेट होतबो किंतु इलेक्ट्रिक फील्ड और मैग्नेटिक फील्ड डायरेक्शन अलग अलग थिबो तो ए जिंसडा नोट करो वेव जाउची एक्स डायरेक्शन रे इलेक्ट्रिक फील्ड अछि वाई डायरेक्शन रे मैग्नेटिक फील्ड अछि जेड डायरेक्शन रे ए जिंसडा को भल रूपे डायग्राम करिकि मने रखो नेक्स्ट ए टाइप रो एटा एक्स डायरेक्शन एटा वाई डायरेक्शन औ एडा हला जेड डायरेक्शन तो वेव को आडा जाउची वेव याड जाउची एक्स डायरेक्शन रे अच्छा समान को डायरेक्शन रिलेशनशिप ता मु कहिबी प्रथम डायग्राम ना कर दियो तो इलेक्ट्रिक फील्ड ता ए डायरेक्शन रे ऑसिलेट होउची मैग्नेटिक फील्ड ता ए डायरेक्शन रे ऑसिलेट होउची हला मैग्नेटिक फील्ड ए डायरेक्शन रे ऑसिलेट होउची सर ए डायग्राम ता मैं 3-4 तो देख समान सेम डायरेक्शन रे नुहंती जने वाई डायरेक्शन रे ऑसिलेट होउची जने जेड डायरेक्शन रे ऑसिलेट होउची माने धरिनियो वेव डा एक्स डायरेक्शन जाउची माने धरिनियो वर्तमान गोटे जगह रे गोटे पॉइंट को हम जत नोट करबा ताहले अच्छा एपडे इलेक्ट्रिक फील्ड अछि ई वाई एपडे मैग्नेटिक फील्ड अछि बी जेड हला आर मैक्सिमम वैल्यू डा हबो केते ई नॉट आर मैक्सिमम वैल्यू डा हबो बी नॉट अच्छा तो डायरेक्शन ऑफ वेव को प्रकार जानिबो डायरेक्शन ऑफ वेव जानिबार उपाय होची एटा डायरेक्शन ऑफ वेव इज गिवन बाय ई क्रॉस बी तमे सब बेले जदि ई क्रॉस बी करिवो ना ताले से वेलोसिटी रो डायरेक्शन दा दबो दैट्स हाउ दे आर रिलेटेड एडे तमे ई क्रॉस बी प्रोडक्ट ए सेंट होत हां हां ई क्रॉस बी कलो एडे ईडे कपड़े अछि वाई एक्स एक्स मिनट्स तो जे क्रॉस के के जे क्रॉस के कोन एक्स होची आई होची हां ए हिसाब रे यस सर तो से हिसाब रे समान को डायरेक्शन को चूज करबो मन इच्छा कर देबो नी हला यस सर राइट हैंड थंब डन अच्छा और गुटे रिलेशन भी अछि से ई नॉट आ बी नॉट रो रेशियो डा होची स्पीड एटा सेकंड सेकंड प्रॉपर्टी डा
ए नोट बाय बी नोट होची केते स्पीड हला यस सर इलेक्ट्रिक फील्ड एंड मैग्नेटिक फील्ड आर इन फेज इन फेज रो अर्थ बुझले ना इन फेज आउट ऑफ फेज तांका डेटा ग माने जीरो जतले पॉइंट ऑफ जीरो तांका सेम रहै माने सेम पॉइंट से मीट करिबस ना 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 जीरो ही कथा न हो इन फेज रो अर्थ हला जदी गोटे पॉइंट रे इलेक्ट्रिक फील्ड मैग्नेटिक फील्ड एका संगरे जीरो होचंदी एका संगरे बढु चंदी एका संगरे कम होचंदी हां यस सर सेयर गोस सेयर गोस हला यस सर तो तमे देखिबो इलेक्ट्रिक फील्ड जते बेले जीरो होइथिबो मैग्नेटिक फील्ड भी जीरो होइथिबो इलेक्ट्रिक फील्ड जते बेले अच्छा ए फोटो डारु कोन तमे बुझु जे फोटो डा गोटे समय रे उठा जाई छी एट सम इंस्टेंट टी एट सम टाइम टी ए फोटो डा क्लिक करा जाई छी से समय रे को जेमिदी आमे देखा जाई छी ए ई नॉट टा को आमे फॉर एग्जांपल रोटेट कर दबो 90 डिग्री तापरे ताको स्ट्रेच कर दबो स्ट्रेच करबो ताको वीडियो बन तारो जेड एक्सिस रे स्ट्रेच कर दबो एडा मिलबो सेड हाफ ऑफ बी जेड कोन कहो छो ई नॉट टा को कोन करबो ई नॉट टा को माने ई वाई ई नॉट टा को 90 डिग्री रोटेट करबो जेड एक्सिस माने जेड एक्सिस डायरेक्शन रे तापर रोटेट करला पर ताको हमें जति के दरकार बी नॉट जति की तार वैल्यू अछि बी नॉट बाय ई नॉट से रेशियो ताको स्ट्रेच जदी करि मान से ग्राफ ता जदी स्ट्रेच करिवो तो हम को मिलला सेडा हला हमरा बी नॉट काने सेडा ताकर गोटे पॉइंट रे ताकर गोटे फेज रे रहबे सेम नले आउट ऑफ फेज हिजु सेम रे एडा गोटे ना मु कहबा कथा से सब नहु तमे जो कहबो इलेक्ट्रिक फील्ड ता जदी जेड डायरेक्शन रे रहे ताले मैग्नेटिक फील्ड ला नेगेटिव वाई डायरेक्शन रे रहबो गोटे फेज रे रहिबार अर्थ से माने एका संगे रे सुन होंती एका संगे रे अधिक मैक्सिमम होंती एका संगे रे मिनिमम होंती से कारण अच्छा तो ये हला जे वेव रो इक्वेशन कोण आ इलेक्ट्रिक फील्ड मैग्नेटिक फील्ड फेज रे रहंती ए नॉट बाय बी नॉट सी हुए डायरेक्शन ऑफ वेलोसिटी हमको मिले ए क्रॉस बी बुझा पड़ला ए पॉइंट गुडा को मने रहिबो आको तमे दोई को तीन को पांच रो पॉइंट करो सेड अलग कथा मो सब दीडा पॉइंट रे तमरो मेन जिंस गुडा सारी देली फर्स्ट इक्वेशन ऑफ ईएम वेव कोन हबो वेलोसिटी रो फार्मूला को प्रकार मैग्नेटिक प्रॉपर्टी आ इलेक्ट्रिक प्रॉपर्टी से रिलेटेड आ ई नॉट बाय बी नॉट रो वैल्यू केते ई बी फेज रे अछंती डायरेक्शन ऑफ वेलोसिटी को प्रकार बाहर करिवो अच्छा नेक्स्ट पॉइंट ए सब गुडा को तुमको मन रखिबा पड़िवो नेक्स्ट पॉइंट हला जे ईएम वेव्स कैरीज मोमेंटम ईएम वेव्स कैरी मोमेंटम हला आर अर्थ कौन आर अर्थ जदि ईएम वेव जदि जाय के गोटे जगह ऊपर जदि बाजिला एब्जॉर्ब होय गला तार तो से सरफेस को मोमेंटम मिलेला बा ईएम वेव जदि जाय के से रिफ्लेक्ट होय पले असला तार अर्थ से सरफेस को मोमेंटम मिलेला तो फोर्स फोर्स लागला ता ऊपर जदि गोटे जगह रे ईएम वेव जदि बाजू छी तार अर्थ से फोर्स लगौ छी हला अच्छा तो ईएम वेव रो मोमेंटम दा हम केमे करबा तो मोमेंटम रो फार्मूला होची एनर्जी बाय स्पीड लिखि दे था पी होची मोमेंटम तो साधारणत आमे भाबु जे कोन बॉल गुडा कर बा बॉडी गुडा कर ही मोमेंटम थाए किंतु ना वेव रो भी मोमेंटम अछि ईएम वेव रो भी मोमेंटम अछि हला युडा होची एनर्जी सीडा होची स्पीड ए प्रकार से माने रिलेटेड हला आमे मोमेंटम पढिथिले ना गुटे मूविंग बॉडी पे मोमेंटम केते मास टू वेलोसिटी एमवी तो गोटे वेव रो मोमेंटम केते यस तो यू बाय सी एड ताको एमवी कर दबो नि देयर इज नो मास राइट अच्छा नेक्स्ट पॉइंट तो ईएम वेव्स कैन अप्लाई यू नो फोर्स तो ईएम वेव्स कैन अप्लाई प्रेशर ऑन ऑब्जेक्ट्स वेयर एवर इट लाइज
ताको को आज रेडिएशन प्रेशर तो लेखो ईएम वेव्स अप्लाई प्रेशर ईएम वेव्स अप्लाई प्रेशर अच्छा केते अच्छा वर्तमान टिके ध्यान रखो मोमेंटम को भी पी लिखा जाए प्रेशर को भी पी लिखा जाए पावर को भी पी लिखा जाए तो बी केयरफुल आ से सब जिंस गुडा गाइड आसीबो तो बी केयरफुल तो मु पी पी लिखिबि ने मु कोन लिखिबु सीधा पूरा शब्द ला लिखिबि ईएम वेव्स अप्लाई प्रेशर ताको को आ जाए कोन ताको को आ जाए रेडिएशन प्रेशर आ से रेडिएशन प्रेशर रो फार्मूला कोन रेडिएशन प्रेशर रो फार्मूला होउची लिखो I by C, आरे बहुत गुड़े फॉर्मूला, गुटे हो ची I by C, गुटे हो ची 2 I by C, आ गुटे हो ची 1 plus alpha into I by C, तो कौन है गुड़ा को? तो I डा हो ची intensity, I डा हो ची intensity, C डा हो ची speed, है ना? अच्छा तो को फॉर्मूला डा कितने बजे लगेगा वो आई बाई सी लगेगा वो इफ द वेव इज कंपलीटली अब्सॉर्ब्ड इफ द वेव कंपलीटली अब्सॉर्ब्ड है ना टू आई बाई सी कितने बजे लगेगा वो इफ द वेव कंपलीटली रिफ्लेक्टेड है ना 1 plus alpha I by C कहते बड़े लगे वो partially reflected कहते portion reflected ना alpha portion reflected alpha coefficient of reflection right yes sir अच्छा नेक्स्ट टाइम आउ तीनटा टर्म पढ़ा ए टर्म गुड़ाक मुझे नेक्स्ट क्लास को डिस्कशन करी आज टाइम हो गला तो आम ये रखा कि टर्म गुड़ाक जाणी थाओ एगुड़ाक सब वेब चैप्टर सहित रिलेटेड तो तुमको टी वेब चैप्टर कनसेप्ट बुझाक पड़ो तेणुक हठात मुझे कहूनी तीनटा टर्म पढ़ा गोटे हूँ एनर्जी डेनसीटी आ गोटे हूँ इंटेनसीटी आ गोटे हूँ पावर अच्छा एगुड़ा एनसीईआरटी बहरे देइनी किंतु आरो क्वेश्चन देछि ए थ्योरी देइनी एनर्जी डेंसिटी इंटेंसिटी कोन पावर कोन किछि थ्योरी फ्योरी किछि नै सीधा एग्जांपल दे देछि जे एनर्जी डेंसिटी काडो इंटेंसिटी काडो पावर काडो ई नॉट काडो बुझला तो ए थ्योरी गुडा को मु नेक्स्ट क्लास को पढ़े कि तापर आमे से एग्जांपल दा बहरे सॉल्व करबा तो आज पई एति कि तो ए चैप्टर ता तुमको पूरा नुवा लागथुबो आ पूरा घुसला उले लागथुबो पूरा थ्योरेटिकल लागथुबो चलिबो कहार किछि जदि पचारबे अछि पचारो सर से फार्मूला टा जो बाहर करथले पी इक्वल्स टू यू बाय सी जते के फार्मूला बाहर करथले से माने ताकु गण से माने डिफरेंशियल इक्वेशन सॉल्व करि बाहर करथले कि मुले बाहर करथले ए फार्मूला टा सब इक्वेशन ए फार्मूला टा एटा या पूर्व पूर्व भी जते के फार्मूला बाहर करथले मैक्सवेल को गुडा मैक्सवेल इक्वेशन पूर्व को गुडा डिराइव करथले ई नॉट इट ए गुडा आईडी आईडी डिस्प्लेसमेंट करंट जामे बाहर सही सब से गेस कर ले आओ ता माने से खाली तांग थ्योरी ता दे ले कि थ्योरी तांग से प्रूफ नथिला प्रूफ कर नथले एटा हां प्रथमे से देखले जे आईडी न नेले असुविधा आसुची प्रथमे से कोन देखले प्रथमे से देखले जे एटे जदि आईडी जदि न रखिबा कांसेप्ट एटा ताहाले ए जगह एमपीएस लो भूल हे जाउची तेनुगरे से एमपीएस लो को करेक्ट करके कहि कि जे एटे आईडी टर्म डा इंट्रोड्यूस करो आ एडे एज्यूम करो जे डिस्प्लेसमेंट करंट जाउची तापर ए कॉन्ट्राडिक्शन रा सॉल्व वाला फिजिक्स रो बुझला यस सर तो तमे जो कहू जे एक्सपेरिमेंट नथिला ऑब्जर्व करा जाई पारलानी नाही सब करा गला ना करा गला नी केमि
एमपीएस लॉ टा एक्सपेरिमेंटल डाटा अनुसार सेटा वैल्यू दे पारलानी तेणु करि आंकु आसिकरि ए टर्म डा इंट्रोड्यूस करबा को पड़ला आ कला पर से ठीक हे गला तापर एक्सपेरिमेंटल डाटा आ ए सब मैच हे गला बुझला यस सर सर से डिफरेंशियल इक्वेशन टा करू आमे साइन वेव टा जो इक्वेशन टा थला टा केमे बाहर करियो मन ताको एडा डिफरेंशियल इक्वेशन सॉल्व करले से बाहर तमरो 12th क्लास मैथमेटिक्स रे गुडा को सब थिबो हाउ टू सॉल्व डिफरेंशियल इक्वेशन ना ना पार्शियल डिफरेंशियल इक्वेशन नाही बा हमरा एटा पार्शियल डिफरेंशियल इक्वेशन हमरो लीनियर डिफरेंशियल इक्वेशन थला सेठी रहला हां तो एडा तमे सॉल्व करि परिबोनी तो एडा आमे आमे उल्टा करि परिबा उल्टा आमे प्रकार भाबी परिबा तमे ईवाई को एति की भाबी किरी ए टर्म गुडा को सब काडो देखिबो सेटा सटिस्फाई हबो बुझिला माने डेल डेल स्क्वायर ई बाय डेल टी स्क्वायर काडो आ डेल स्क्वायर ई बाय डेल एक्स स्क्वायर काडो तापरे देखो से दिटा टर्म ए प्रकार इक्वेट होंती तो ए प्रकार आमे वेरीफाई करि परबा आमे एटा सॉल्व करि परबेन कारण आमे से मैथमेटिक्स से जानि नांती सीनियर क्लास ऑफ स्टूडेंट मन ताको सॉल्व करि काडि परबे यस सर एमेंदियो डन चलो बाय सर यस सर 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 यूट्यूब रे के पक्की में सर अपन ये वीडियो टा सर एबे अपलोड कर दूँ ओके सर थैंक यू सर थैंक यू बाय सर बाय